अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो अभी मैं मौजूद हूँ सेफन बर्ड्स मार्केट में और यहाँ पर आपको सब बर्ड्स मिलेंगे। मुर्गे, पिजन, कबूतर होते हैं और इसी तरह तोते, सब कुछ भी मिलते हैं। तो आइए आपको मंडी एक्सप्लोर कराते हैं। माशाल्लाह देख ले खूबसूरत ढक से रिसुई ये भाई किधर जोड़े, एक नर एक मादी है। ये जोड़ा 2500 का बेचना वहाँ 2500 ये जोड़ा है, नर मादी है। कार्गो भी कर सकते, डिलीवरी भी कर सकते हो, टेंशन नहीं ले। कहाँ बेचने है बस उसका लोकेशन बताओ, वहाँ पे डिलीवरी मैं कर दूंगा। ये कितने साल कितने होंगे? 3 महीनों के। ये तो 8 महीने के भाई। ये जो है अंडे डाल रहा है। चले मेरे को बतख भी पड़ा हुआ है। ये पक्का जोड़ा जो है ये 1800 दे, ये बच्चे 1300 का जोड़ा है बकाया। चले मेरे को बिल्टन भी पड़ा हुआ है, बिल्टन। ये जोड़ा 5000 बेचना वहाँ, एक रह गया, ये 2500 का बेचूंगा। मेरे नाल मुर्गी भी मिलते हैं, तितर भी मिलते हैं, बतख भी मिलते हैं, बड़ा बतख भी मिलते हैं, खरगोश भी मिलते हैं जी। जो कुछ रेट आपने बताया इसमें कुछ हो सकते हैं? नहीं, ये फाइनल रेट है, बिल्कुल फाइनल रेट है। मेरे पास जो चीज चाहिए मेरे से रब्ता कर सकते हो। मेरा नाम राजगुल खान है। मोबाइल के नंबर 0313 98 64 700। इस पे मेरा व्हाट्सएप भी है भाई। बाकी ये सेफन की बर्ड्स मार्केट है। यहाँ पर आपको मुर्गे भी मिलते हैं, तोते, खरगोश, कबूतर, सब कुछ मिलता है। ले ली इस भाई ने। इन भाई के साथ बतख मौजूद है, देख सकते हैं। 1800 जोड़ा, 1800 रुपये का जोड़ा बता रहे। ये खरगोश है, आप देख सकते हैं। आपको सही नहीं दिख रहा होगा, बाकी ये खरगोश है, सही है। ये 0 साइज के पैरट्स देख ले, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, कलरफुल पैरट्स है। 500 रुपये का आपको जोड़ा मिल सकता है। ये जोड़ा आपको चाहिए पैरट्स का सिर्फ 500 पर, 500 का। डस्टबिन साफ हुई का ना, रवीस हुई जरा, इसका 3000 बता रहे, माशाल्लाह फुल वाइट 3000। देसो हुई 12000 जोड़ा। सुमा टेम जी काल जी 1 साल के तोते और 12000 पर आपको जोड़ा मिल जाएगा। रिस्पीस हुई 12000 जानदा डस्टबिन वाली दूंगा, ग्रांडे डस्टबिन वाली ग्रांडे दूंगा। बच्चे को 15000 रुपये। इसकी ये नस्ल जरा अच्छी है, व्हाइट वाला तो आप देख रहे, मुझे तो इनका आइडिया नहीं है, लेकिन ये 12000 पर आपको तैयार है। और ये वाला जोड़े 12000 का जी 303 ये 39820 नमस्ते जी, मोहम्मद यूसुफ। जिस भाई को पसंद आए तो इनसे पर रब्ता कर ले। वैसे पैरट्स काफ़ी खूबसूरत है। नोर दस जी कैसे हम ना करें। इनके साथ एक जोड़ा और भी, किसी भाई को पसंद है तो पेरेंट्स से रब्ता कर ले, मेहरबानी जी। यहाँ पर कुछ और भी है, आप देख सकते हैं, नीचे भी ऊपर भी है। रिसुई अजी सेवा 300 के जोड़ा, 300 का ये जोड़ा बता रहे। जो ब्राउन आपको देख रहे हैं, तो देख सकते बहुत ही छोटे। मेरी आवाज़ आपको शायद थोड़ा कम आई क्योंकि शोर बहुत शोर है। अभी जोड़ा इससे है अभी 3000, ये आप देख लें, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। 600 रुपये जोड़ा, बहुत ही खूबसूरत है। ये वही तोते भी देख ले, ग्रीन पैरट से, माशाल्लाह का जोड़ा भी पूछेंगे इनसे। नीचे भी है इसका 6000 का ये जोड़ा बता रहे। ये पैरट से, ग्रीन पैरट्स आप देख रहे। और ये नहीं जी 300 इसका भी 300 जोड़ा। ये आपको 1000 का मिल जाएगा जी, 1000। ये बटेर है और ये इसको अपनी लोकल जुबान में शिनबाज कह रहे। 300 या 250 का जोड़ा मिल सकता है। ये आप देख सकते हैं, माशाल्लाह। ये टूल ये रेट दे
ये तोते आप देख ले, इसके जोड़े का 4000। ये तोते हम सुन लोबर, ये लोबर पैरेट से 4000 का आपको जोड़ा मिल जाएगा। जो भी जोड़ा चाहिए व्हाइट में भी है इसमें, और ब्लू कलर में भी, और सी ग्रीन कलर में भी आपको मिल सकते हैं, और यहाँ पर ये लाइट ग्रीन कलर में आपको मिल सकते हैं। फोन नंबर लगा के वही जी, वही 0311 921 45 85। जिस भाई को भी चाहिए हो तो इनसे कर रहा था। एक ही इनके साथ रहती है और 300 का बता रही है। साथल वाला जी का चूजे के बच्चे देख के 200 रुपये का फी बच्चा आपको मिलता है। डबल सुमा टेमी जी 35 का दाम 200 ही का है। दोनों एक चीज़ है, 200 रुपये का एक दाना बता रहे, तकरीबन 30-35 दिनों के। 303 88 674 शेराली नॉर्मल दस ही। रहीम भाई के साथ और बर्ड्स भी है, आप देख लीजिए मुर्गे का बच्चे सही है। फिर आप कर ले किसी भाई को पसंद आएगा, मेहरबानी। धनी सुई दादा 200 दोनों मिलानी बंद यो रेट 200 का फी दाना बता रही है। डबल सुनो टेम भी 2 मिनट ये पालने के लोग लेते हैं, अंडे देने के लिए सही है। 200 का फी बच्चा बता रही है। मादियानी बगिश्ता उनर दोनों मादियानी पे गिडीरी जी और नराम पे कम नर कम है और मादी इसमें ज़्यादा है सही है। फोन नंबर लग रहा है जी, नंबर 0314 950 20 45 नूम से जी कासम। तो इनसे फिर रब्ता कर ले, किसी भाई को अंडों के लिए मुर्गे लेने हो हर किस्म माल मिलेगी। सही है जी, हर किस्म का माल इनके साथ अवेलेबल है। इन भाई का कहना है कि इनके साथ हर किस्म का जो माल ना हो अवेलेबल है इनके साथ। जब देख सभी दाना डाल रहे हैं इनके लिए, माशाल्लाह देख लो काफी खूबसूरत है। मेहरबानी जी। लग दा 200 रुपये दाना दा फारमी मला जांदी पटेर दी फारमी हाँ दा रेगनिक तो त्यान दा 3000 रुपये दाना पटागा आंदी। फोन नंबर 0345 71 71 136 दा ब्रीडर दे दा 5000 रुपये दा 500 रुपये जोड़ा दा ब्रीडर दी ब्रीडर आंदी। हाँ उमर न पूरा दी ये आप देख रहे ये ब्रीडर थे सही है। ये 200 रुपये का केयर है। तो भाई ये थे सेफन बर्ड्स मार्केट की कुछ अपडेट्स। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मज़ीद इस टाइप की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।